जा रही हूँ चने की दाल की गोईठा। 100 ग्राम चने की दाल को मैं 4 घंटे से भिगो के रखी हूँ और 200 ग्राम चावल के आटे हैं। अब मैं चने की दाल को पीसने जा रही हूँ। दाल मैं पीस ली हूँ। दाल में जीरा, मिर्चा, नमक स्वाद अनुसार पड़ा है। और आटे को मैं चावल के आटे को गूँथ ली हूँ, छोटी छोटी गोलियाँ बनाई हूँ। देखिए मैं छोटी छोटी पूड़ी बना ली हूँ। अब इसमें मैं पीसे दाल को भर रही हूँ। अब इसको इस तरह से हल्का सा दबा दूँगी। इस तरह से मेरे सारे गोईठे तैयार हैं। मेरा सारा गोईठा बनके तैयार है। मैं इसको भाप से पकाऊंगी। इसके लिए मैं पानी उबाल रही हूँ। इसके ऊपर मैं सारे गोईठे को रख दूँगी। इसको ढक देंगे। गोईठे को मैं ढक दी हूँ और गोईठा मेरा मीडियम आंच पे पक रहा है। 20 मिनट में पक के तैयार हो जाएगा। देखिए मेरा गोईठा 20 मिनट में पक के तैयार हो गया है। अब मैं इसे खोल के देखूंगी। अब इसे छू के देखूंगी। मेरा गोईठा अच्छे से पक गया है। देखिए मेरा गोईठा अच्छे से एकदम कड़क हो गया है। ऐसे मैं आलू टमाटर की सब्जी के साथ सर्व करूंगी। इसे बनाइए, बनाकर बताइए आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल उषा किचन को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।